हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों, यदि आप भी फेसबुक यूज करते हो और आप किसी का भी स्टोरी देखते हो तो दोस्तों इसमें साउंड जो यहाँ पे नहीं सुनाई दे रहा है। आप लोग देख सकते हो, मैं यहाँ पे किसी का भी स्टोरी देख रहा हूँ, मुझे यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं सुनाई दे रहा है। और आपको भी दोस्तों इसी तरह से प्रॉब्लम आ रहा है फेसबुक में साउंड प्रॉब्लम का, तो आज के इस वीडियो में आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, जिससे आप लोग बहुत ही आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों करना क्या, आपको इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको छोटा सा काम कर लेना है। यदि आपने हमारा टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। यदि आप अमेजन फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं तो आप लोग इस टेलीग्राम को मत ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों मैं सिंपल से यहाँ पे स्टोरी वाला ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। स्टोरी वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको चेक करना है आपका जो साउंड वॉल्यूम है उसको चेक करना है। यहाँ पे सिंपल सा प्रेस करके चेक कीजिएगा। तो दोस्तों आपका जो ये प्रॉब्लम है हो सकता है सॉल्व हो जाए। जैसे वॉल्यूम को यहाँ पे प्रेस किया तो दोस्तों मुझे यहाँ पे साउंड सुनाई देने लगा। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है तो सबसे पहले यही चेक करना है कि आपने वॉल्यूम बटन को यहाँ पे प्रेस करके चेक करना है। अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, आपका सॉल्व नहीं होता है तो चलिए मैं दूसरा मेथड बताता हूँ। सिंपल से आपको करना है कि आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने का तो सिंपल से यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे फेसबुक सर्च कर लेना है। देख सकते हो फेसबुक जैसे सर्च करेंगे यहाँ पे तो देख सकते हो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन मिल रहा है। ठीक है, तो आपने अपडेट नहीं किया है तो सिंपल से आपको यहाँ पे अपडेट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे फेसबुक को अपडेट कर लेता हूँ। बस आपको यहाँ पे फेसबुक को अपडेट कर लेना है। फेसबुक को अपडेट करने का तो आपको सिंपल से यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने का आपको दोस्तों यहाँ पे फेसबुक को थोड़ा देर टच करना है। फेसबुक को जैसे ही टच करेंगे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो आपको यहाँ पे ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो सिंपल से आप लोग यहाँ पे ऐप इन्फो वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। ऐप इन्फो वाला ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो आपको यहाँ पे स्टोरेज एंड कैचे का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो सिंपल से आप लोग इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो आपको यहाँ पे क्लियर कैचे का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो आपको सिंपल से यहाँ पे क्लियर कैचे वाला ऑप्शन पे सिंपल से क्लिक कर देना है। क्लियर कैचे वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक करने के बाद आपको देख सकते हो सबसे ऊपर में यहाँ पे फोर्स से स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो सिंपल से आपको यहाँ पे फोर्स से स्टॉप वाला ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे फोर्स से स्टॉप कर देना है। फोर्स से स्टॉप करने का दोस्तों आपको यहाँ पे फेसबुक ओपन कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो मैं यहाँ पे फेसबुक ओपन कर लेता हूँ। फेसबुक ओपन करेगा दोस्तों मैं सिंपल से यहाँ पे स्टोरी वाला ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो मुझे यहाँ पे साउंड सुनाई दे रहा है, अच्छी तरीके से सुनाई दे रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। यदि आपका दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। शॉपिंग करते तो आप लोग इस टेलीग्राम को मत ज्वाइन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए हम आपसे मिलते हैं नेगेटिव साथ के लिए। टेक केयर।